आप लोग बता सकते हैं दुनिया का सबसे बड़ा जानवर कौन सा है? आप लोग बता सकते हैं दुनिया का सबसे बड़ा जानवर कौन सा है? हाथी। हाथी लग रहा है। अच्छा आप बताओ आपको कौन सा लग रहा है? चीता। चीता लग रहा है। भाई चीता से बड़ा तो हाथी बता दिया इन्होंने। शाबाश बेटा। डायनासोर। डायनासोर लग रहा है। जो प्रेजेंट में है वो बताना है। डायनासोर तो गए। अच्छा आप बताओ दुनिया का सबसे बड़ा जानवर कौन सा है? मैं जानने सबसे बड़ा ये सबसे बड़े। आपको पता है मैम? हाँ ब्लू व्हेल। ब्लू व्हेल है। अरे यार करेक्ट बताया बिल्कुल। कहाँ पढ़ा है बताओ? स्कूल में। अरे वाह यार क्या बात है, बिल्कुल सही बताया इन्होंने।